Children, now today we will start with this chapter. We will just revise. First of all, your topic is transportation in plants and animals. Children, you can see the blackboard. Yes, ma'am. Okay. So, just a quick glance, a revision of the chapter topic. First of all, we are going to see that what are the topics we have already studied in this chapter. Transportation in plants. We have seen that this is your first topic. Transportation, as I told you, that carrying some substances or carrying the something from one place to the other, that you can say as transportation. So in plants or in animals, we will learn in this chapter that how the substances, how the essential materials are being transferred from one place to the other. So children, what are the substances that is being transported in plants? Naturally, the essential substances that are your water, minerals, and food. These all are the substances which has to be transported from one place to the other in case of plant. Here we are talking about the multicellular organism, not the unicellular organism. Because in unicellular organism, children, you will see that the transportation is not, if we will not transport any substance also, then also the single cell is responsible for doing all the activities. So they that do not need any system for its transportation. So we here we require in multicellular organism, we require the substances, we require organ and well-developed organ and organ system to be transported. So for the substance to be transported, this giant and phloem is like a tube, and it is such a strong, well-developed system, that tubular structure, that it is helping the plant to carry the water from inside the soil. And you just imagine that how well equipped this system is, that it can carry the water above, just in the opposite direction as water. अब आप लोग थोड़ा सा बुक पर भी एक लुक डालिए. बुक पर आप लुक डालोगे इस डायग्राम पे, you can see the arrow. Arrow is going upward, means water is being carried from down to the upward direction, and food is being transferred from the upper direction to the lower direction. It means this is the both way traffic here. But here only one directional, unidirectional system is being carried out. So we can say that this xylem and phloem is a well-developed part of the vascular bundle, which is embedded inside this vascular bundle, and it helps to carry the water and minerals from the soil. Xylem and phloem transports food prepared by the leaves to the other part of the plant. So here this is water and minerals, and phloem is carrying food. Okay, now after that, then the next topic is your transpiration. This transpiration, as I previously also told you, that transpiration is a very, very unique process, which is also said that it has to be carried, but it is a necessary evil. Why we say that it is a necessary evil? Because it has to be carried out
to minimize the temperature of the plant, but it is causing a heavy water loss. उसमें बहुत water loss होता है, ठीक है? So this transpiration goes on in the plants and it is on the surface of the leaf, through the surface of the leaf, and it creates a suction pull also, which helps water to be transported to a greater height, because we never know that this plant has to carry water to such a feet, or how many height to the plant, which is very very tall. ऐसा plant जो बहुत tall है उसमें भी आपको transpiration के through at the tip of the plant the water is being carried out, and you can just imagine, children, that the plant is not very small. Some plants are very big, the trees are very big, and they have to transport this water to that much diversion, that much height, breadth, you can say lengthwise also, and the breadthwise. Then after that we have seen that the next topic is transportation in animals. Animals mein transportation kaise hota hai? So we all know that we have got a system, well developed system, for transportation of our water and food, and conversion of food from food to the blood, and then being carried out to different parts of the body in animals. So in human beings we have a well developed system, and that is known as circulatory system, in which this transportation is carried with the help of this circulatory system. The whole body is getting blood after getting assimilated or being converted from the small intestine. Jab large intestine mein food jata hai, uske pehle kya ho jata hai? Absorption and assimilation hota hai na. So that absorption and assimilation helps the formation of blood. So children, first you have studied this, so I am asking you that the blood which is prepared, is it pure or impure? Pure or impure? It is impure. The blood is impure, and so the blood has to be purified. So where it will go? It will go to the heart, and in heart only all the purification is not done. Some of the purification is also done through the kidneys also, but here we are learning about heart. So heart ke bare mein pehle ek outline structure jaan lijiye. What is the outline structure? Heart ka outline structure kya hai? Ki it is like a fist, and it is present in the middle left of the chest, and it is a muscular wall, septum, which divides the heart longitudinally, and this wall is known as septum. Iske wall ko septum kaha jata hai. Aur jab ye septum mein divided ho gaya to aapko kya ho gaya? Two parts mein divided ho gaya heart. Ab two parts mein fit horizontally, that is being divided. जब हॉरिजॉन्टल डिवीजन होता है, एक बार आप लोग थोड़ा ब्लैक बोर्ड देखो, जैसे सपोज कर लो आपका ये एक फिस्ट की तरह, मुट्ठी की तरह आपका ये हार्ट है, ठीक है? ये आपका हार्ट का स्ट्रक्चर, एक मतलब रफ स्ट्रक्चर, आउटलाइन. सेप्टम इज बीइंग डिवाइडेड, इस तरह से सेप्टम आप डिवाइड कर लिए, उसके बाद लेंथ वाइज फिर ब्रेथ वाइज, ठीक है? This is your lengthwise division, and this is known as septum. इसको septum बोलेंगे, ठीक है? उसके बाद आपका upper one, two chambers, that is known as atrium, और दूसरा जो नीचे का है, that is known as ventricle. उसको auricle भी बोला जाता है या ventricle भी बोला जाता है. ये auricle हो जाएगा, auricle या atrium, atrium. ventricle, ठीक है? So in that way we can see that the heart is divided into four chambers. Now after that, when the heart
squeezes, contracts, then okay, then through the artery and then through, when the heart muscles contract, they squeeze the blood through artery and through ventricle. Oxygenated blood from lungs flows into left atrium and then to all parts of the body. So oxygenated blood means what? Oxygenated blood means pure blood that is being forced by the this lungs also, and it is received in the atrium. Atrium means the upper chamber, okay. And then this is transferred to all parts of the body. Then deoxygenated blood returning from the body flows into right atrium and then to the lungs for oxygenation. So from the right side it is being received in the auricle. Auricle mein right side mein receive hota hai, aur left side se wo deoxygenated blood right side se receive hoga aur left side se purify hokar nikle. Theek hai, ab aa jao aap log is topic pe, blood vessels. अब हम लोग ब्लड वेसल्स के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें कि कोई ब्लैक बोर्ड की खास जरूरत नहीं है, इसलिए आई विल सिट एंड टेल यू अबाउट इट. ये आप लोग एक बार पिक्चर बुक का देख लीजिए, इसमें आप देख रहे होंगे कि रेड कलर इज योर डार्क रेड मींस मरूनिश रेड इज योर आर्टरीज एंड द पर्पलिश वन इज योर वेन्स एंड बोथ इज बीइंग कनेक्टेड बाय fine tube like structure and they are known as capillaries. So what we can say, we have got three types of blood vessels: arteries, veins and capillaries. So the arteries have got the oxygenated oxygen rich blood. Arteries ke paas kaisa blood hota hai? Oxygen rich blood. Aur veins ke paas ऑक्सीजन डिफिशियंट डीऑक्सीजनेटेड मींस व्हाट डीऑक्सीजनेटेड जब आपके बॉडी पार्ट से ब्लड जाएगा तो कहां जाएगा वेंस में जाएगा और दीस ऑल आर लोकेटेड इन योर जस्ट यू कैन ओपन पेज नंबर 119 खोलिए आप लोग 119 में देखो आपके बुक में जो दिया हुआ है रेड और ब्लू दो कलर का आपको ये डिविजन दिया हुआ है ना तो जो जहां जहां आप रेड कलर देख रहे हो दैट विल बी योर आर्टरी और जहां जहां आप देख रहे हो ब्लू कलर दैट इज योर वेन्स क्लियर सो दिस इज नॉट दैट साइड बाय साइड वी आर हैविंग आर्टरीज एंड वेन्स आर्टरीज और वेन्स का दोनों का फ्लो का और दोनों का means position inside the muscle is different. Differently they are placed because they have to do different work. क्यों different work? Different work इसलिए होता है क्योंकि एक क्या कर रहा है impure blood carry कर रहा है और दूसरा क्या कर रहा है pure blood carry कर रहा है clear? So here the impure blood is carried by the veins and pure blood is being carried by the arteries. Clear? Then what is the work of the capillaries? The work of the capillaries is to connect these arteries or veins wherever they cannot be reachable. जो जहां पर वो reachable नहीं होंगे वहां पर capillaries अपना work करता है so that it is being providing the blood even in the very small or very narrow position of the body. Then the next topic which we will study today is our blood. ये हम लोग पहले पढ़ चुके हैं लेकिन I am just giving you a revision so that you can recall. आप लोग का बहुत दिन हो गया था पढ़े हुए तो आपको एक recall करने के लिए मैं शुरू first part से शुरू की हूँ chapter. Now blood, we all know that blood is contained or it is made up of four parts. Kya kya four parts hai? Kaun kaun sa four part hai? RBC, WBC, platelet, blood plasma. Yes. Now, RBC to hum log ko dikhta hai ki hamara blood kya hai? Red blood cells ka bana hua hai. Kyunki aap jab bhi cut kahin hota hai, to
तो रेड कलर का ब्लड निकल जाता है, लेकिन व्हाइट ब्लड सेल्स दिखता है क्या? नो मैम, नो मैम। लेकिन व्हाइट ब्लड सेल्स वहां होता है जो कि हमको क्या करता है, एक डिफेंस मैकेनिज्म की तरह काम करता है, मतलब हमको एक रोग से लड़ने की क्षमता देता है, ठीक है मैम? और हाँ, एंड दैट ऑल्सो डिस्ट्रॉयज द हार्मफुल बैक्टीरिया फ्रॉम द बॉडी। देन प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स हेल्प इन क्लॉटिंग ऑफ द ब्लड। और आप देखते होंगे कि जब बहुत सारी बीमारी में, जैसे आजकल बहुत कॉमन है डेंगू, डेंगू इज अ डिजीज नाउअडेज जो कि बहुत एक्सेसिव, एक तो क्लॉटिंग में मदद करता ही है, प्लेटलेट कम हो जाता है, प्लेटलेट्स का काउंट डाउन हो जाता है, उसका काउंटिंग होता है कि 1 क्यूबिक सेंटीमीटर में कितना प्लेटलेट होना चाहिए, तो वो अगर कम हो जाता है तो उसको क्या करता है, रिकवर करने के लिए चाहे तो मेडिसिन दिया जाता है, नहीं तो डिफरेंट तरह का ट्रीटमेंट दिया जाता है ताकि उसको रिकवर किया जाए। लेकिन प्लेटलेट का मेन काम है क्लॉटिंग में मदद करना। अब ये बताओ कि क्लॉटिंग क्यों जरूरी है, व्हाई इज क्लॉटिंग नेसेसरी? ताकि एक्सेसिव ब्लड बाहर नहीं निकल जाए बॉडी से जो हार्मफुल हो जाएगा। हाँ, जैसे कि सपोज कर लो थोड़ा कट हुआ, तो थोड़ा ब्लीड करने के बाद आप देखते होगे, आप उसको प्रेस करके भी रखते हो तो वो क्या होता है, थोड़े देर के बाद वो स्टॉप हो जाता है ना, जैसे उंगली में कट होता है, आप लोग क्या करते हैं उसको थोड़ी देर ऐसे प्रेस करके रखते हैं। लेकिन जिसके भी इस ब्लड में ये प्रॉब्लम होगा कि उसका ब्लड क्लॉट ही नहीं करता है, तो उसको क्या होगा, कहीं से भी एक थोड़ा सा भी कट लगेगा तो उसके बॉडी का क्या होगा, सारा ब्लड बाहर आ जाएगा। तो इसलिए दिस क्लॉटिंग इज वेरी वेरी नेसेसरी, प्लेटलेट्स आर वेरी वेरी नेसेसरी, एंड दिस इज अ एसेंशियल कॉम्पोनेंट ऑफ द ब्लड। देन ब्लड प्लाज्मा, then the straw colored liquid component of blood that normally holds the blood cells, yes, ye blood cells kis mein float kar rahe hain, ye white blood cell, red blood cell, platelets, ye sab kis mein float kar raha hai, koi liquid serum hoga na usme, to wo yes, jo sir. liquid serum hai jiske andar ye sara cheez floating hai, that is your known as blood plasma, aur usko hum log kya bolte hain, blood plasma kehte hain, kyunki aap अगर मान लो ये ब्लड प्लाज्मा नहीं होता तो आप रेड ब्लड सेल्स अलग देखते, व्हाइट ब्लड सेल्स अलग देखते और प्लेटलेट्स अलग देखते, तो लिक्विड मटेरियल तो होना जरूरी है ना, तो दिस लिक्विड मटेरियल इज ऑफ 55% ऑफ बॉडीज टोटल ब्लड वॉल्यूम, पूरा वॉल्यूम। स्ट्रॉ कलर कौन सा कलर होता है? स्ट्रॉ कलर जैसे कि सपोज कर लो ये जो आपको स्ट्रॉ, एक्चुअली आपको इस कैसे बताएं, आपको जो पुआल वाला जो होता है ना, जो मतलब क्या कहे, राइस का जो लेफ्ट ओवर पार्ट होता है, जब राइस ग्रो किया जाता है तो उसका जो प्लांट का लेफ्ट ओवर पार्ट होता है उसको अगर भिगोओगे तो एक येलोइश रेडिश कलर का उसमें से एक वाटरी वाटर निकलेगा, तो आपका कहीं ब्लड का स्टेन लग जाता है कहीं व्हाइट शर्ट पर या व्हाइट पैंट पर, तो आप देखोगे कि उसको कितना भी रगड़ोगे तो वो कलर नहीं जाता, उसका एक पर्टिकुलर कलर होता है, वो ना रेड होता, रेड कलर निकल जाएगा उसमें से, लेकिन उसका जो पैच होता है ना येलोइश रेड, दैट विल रिमेन इन दैट स्टेट, तो वही उसी को स्ट्रॉ कलर कहा है। स्ट्रॉ कलर का मतलब एक्चुअली वो जो स्ट्रॉ निकाला जाता है राइस के लेफ्ट ओवर पार्ट से, उसको जब भिगोया जाता है, kernel. ना उसको राइस का कवरिंग ही कहा जाता है ना? हाँ, कर्नल का कवर कहोगे, लेकिन वो मतलब वो तो चूंकि लिक्विड नहीं ना है, वो तो एक सॉलिड मटेरियल है ना, उसके मतलब एप्रिकॉट का कलर का, ठीक है, वो नहीं है, ये एक्चुअली उस कलर का एक मतलब डिस्क्रिप्शन है कि ये स्ट्रॉ कलर्ड होता है। आपको वो स्टेन का जो कलर आता है ना, जब उसका रेड ब्लड सेल्स निकलने के बाद जो कलर लेफ्ट ओवर होता है, ना ज्यादा रेड होता है ना येलो होता है, वो उसके बीच का कलर होता है, इसीलिए उसको स्ट्रॉ कलर्ड कहा। उसके बाद आपको डू यू नो में दिया हुआ है
द मेम्ब्रेन और आउटर लेयर ऑफ द रेड ब्लड सेल इज फ्लेक्सिबल लाइक अ सोप बबल. सोप बबल की तरह फ्लेक्सिबल है आउटर लेयर और इट कैन बेंड इटसेल्फ इन मेनी डायरेक्शन विदाउट ब्रेकिंग. ये किसका डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है? रेड ब्लड सेल्स. And this is important because red blood cells must be able to pass through the thinnest blood vessels, the capillaries, to deliver oxygen where it is needed. As we all know that this blood is acting as what? It is acting as a what? Transportation system. Respiratory carrier. उसको respiratory carrier भी कहा जाता है. Blood. आप लोग पीछे से थोड़ा पढ़ा करो. रेड ब्लड सेल्स को रेस्पिरेटरी कैरियर भी कहा जाता है. तो इसलिए ये कह रहा है कि रेड ब्लड सेल इतना ज्यादा सॉफ्ट और फ्लेक्सिबल होता है. इट इज नॉट टफ और इतना फ्लेक्सिबल होता है कि वो थिनेस्ट कैपिलरी ट्यूब से भी पास कर सकता है जहां पर उसकी जरूरत होती है. तो ऐसा तो नहीं है कि कोई पतला अगर ट्यूब कटता है तो उसमें से ब्लड नहीं निकलता है. ब्लड तो वो कैसे पहुंचता है उस ऑर्गेन तक? जैसे सपोज कर लो हमारा आईज. आईज क्या है? बहुत डेलिकेट है. आप आईलिड किस बंद करके और उसको वॉच करना या अपने टंग के नीचे वाले पोर्शन में वॉच करना तो टंग का तो तब भी हम कह सकते हैं कि इट इज नॉट वेरी डेलिकेट. टंग को उतना डेलिकेट नहीं कहेंगे लेकिन आईज को तो डेलिकेट कहेंगे ना. तो आईज बंद करके ऊपर वाले लिड में आप देखो कि आपका वेरी वेरी फाइन थ्रेड लाइक कैपिलरीज आर रनिंग सो दैट इट इज गेटिंग एनरिच्ड बाय द दिस ब्लड. ठीक है. अब आपका आ जाता है पॉइंट वाइज डिस्क्रिप्शन ऑफ फंक्शन ऑफ ब्लड. Functions of blood. The main functions of blood can be summarized as follows. क्या क्या summary उसका है? First point एक बच्चा पढ़ो. Anybody? Blood helps distribute the digested food to all parts of the body. Yes. तो वो digested food को body के हर एक part में पहुंचाता है. Next point. Circulation of blood resulting in its distribution in the body also helps to maintain the body temperature. This is very important, children, because we are what? Cold-blooded animal or warm-blooded animal? Warm-blooded animal. Warm. Warm-blooded animal. So, our body temperature comes from our blood flow. And body temperature, this blood maintains. It maintains the body. और ये ब्लड सेल्स स्पेशली द वाइट ब्लड सेल्स हेल्प टू फाइट इन्फेक्शंस. इन्फेक्शंस को फाइट करने में मदद करता है. नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट. क्लॉटिंग ऑफ ब्लड इज नीडेड टू प्रिवेंट एक्सेसिव ब्लीडिंग. ब्लड प्लेट विच हेल्प क्लॉटिंग ऑफ ब्लड. सेंसिंग क्लॉटिंग ऑफ ब्लड. दिस वी हैव ऑलरेडी discussed in the previous point when we were talking about platelet ki clotting of blood hota hai uske karan hamara excessive bleeding se prevent karta hai aur blood platelets is kaam mein hamara madad karta hai. It helps to clot the blood. Blood transports oxygen from the lungs to the tissues aur blood oxygen ko lungs se lekar tissues tak transport karta hai. Ye to pata hi hai hum log ko ki ब्लड क्या है? एक ट्यूबुलर चैम्बर के थ्रू जो ब्लड वेसल्स है उसके थ्रू बॉडी के हर एक पार्ट नहीं है बॉडी का जो कि हमारा ब्लड से कनेक्टेड नहीं है. ऑल द पार्ट्स आर गेटिंग कनेक्टेड बाय द ब्लड. ब्लड ऑल्सो ट्रांसपोर्ट्स कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम टिश्यूज टू द लंग्स और ब्लड कार्बन डाइऑक्साइड कलेक्ट कर लेता है फिर से और उसको कहाँ ले जाता है? लंग्स में ले जाता है ताकि हम लोग जब इनहेल जब एक्सहेल करें तो वो हमारा कार्बन डाइऑक्साइड बॉडी से बाहर निकले. ठीक है. ओके देन मैम डब्ल्यूबीसी का भी तो कोई फिक्स शेप नहीं है ना? फिक्स्ड शेप नहीं. ब्लड का जो भी कॉम्पोनेंट है ना वो फिक्स्ड शेप का रहेगा तो वो फ्लो कैसे करेगा ये बोलो.
नहीं ना फ्लो कर पाएगा, उसको फ्लोइंग होना है, और फ्लोइंग होना है इस उस जगह भी जहां पर कोई और नहीं पहुंच पाता, कोई और ऑर्गन नहीं पहुंच पाता, उस छोटे से छोटे पार्ट पर उसको पहुंचना है, इसलिए उसमें फ्लेक्सिबिलिटी होती है। हार्ट बीट एंड पल्स रेट, हार्ट बीट एंड पल्स रेट क्या होता है? देन वन थिंग, हार्ट बीट और पल्स रेट क्या दोनों सेम होता है? नो मैम। नो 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 और यस? नो, मुझे तो ये पता है कि दोनों सेम होता है। जब आप यस मैम काउंट सेम होगा, हाँ काउंट सेम होगा, तो पल्स रेट का काउंट जब हम काउंट करते हैं तो हर समय आपको डॉक्टर ये, जब आपको मान लीजिए तबीयत खराब हो रहा है, आपको बुखार आ रही है, तो आपका हार्ट नहीं चेक करके आपका पल्स चेक करता है, क्यों? क्योंकि मैम उसको रीड करना आसान है हार्ट बीट से, रीड करना आसान है, वहां पर हम खुद भी समझ सकते हैं कि पल्स अगर तेज चल रहा है तो दैट मीन्स द पेशेंट और दैट पर्सन इज सफरिंग फ्रॉम सम प्रॉब्लम, ठीक है। पल्स रेट नॉर्मल अगर ह्यूमन का रेस्ट में है तो वो 60 टू 80 टाइम्स पर मिनट होगा, लेकिन अगर उससे वो फास्ट जा रहा है तो चाहे तो वो एक्सरसाइज के क्रम में होगा, अगर वो विग्रेस एक्सरसाइज के बाद लिया जाए, या फिर वो ही इज नॉट फीलिंग वेल, या तो उसका कम हो जाएगा या ज्यादा होगा। अब दो तरह का हार्ट बीट ये रिकॉर्ड होता है, हार्ट बीट, हार्ट काउंट, वो क्या है? दो तरह का है, जब आपका हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करेगा। कॉन्ट्रैक्शन कब होगा? जब वो ब्लड को क्या करेगा, वहां से पंप करेगा, चेंबर में से पंप करेगा, बाहर फेंकेगा, तो कॉन्ट्रैक्ट होगा, तो कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द हार्ट इज नोन एज सिस्टोल, एंड रिलैक्सेशन ऑफ द हार्ट इज नोन एज डायस्टोल। इस टर्म को याद रखो, कॉन्ट्रैक्शन में आपका हार्ट से ब्लड क्या होगा, बाहर निकलेगा, और उस मूवमेंट को हम लोग सिस्टोल कहेंगे, और जब रिलैक्स्ड होगा मींस कहीं से पंप होके ब्लड अंदर आ रहा है तो वो क्या होगा, डायस्टोल के थ्रू होगा। दैट इज अ रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द एंड रिलैक्सेशन ऑफ हार्ट। आप कभी हार्ट का साउंड सुने हो? Yes, कैसे सुन सकते हैं हम लोग हार्ट का साउंड? हार्ट का साउंड हम लोग किस चीज से सुन सकते हैं, कौन से मशीन से? स्टेथोस्कोप, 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 स्टेथोस्कोप से हम लोग हार्ट का काउंट सुन सकते हैं, ठीक है। तो उसमें करना क्या होता है कि आपको वो जो राउंड, डॉक्टर्स के पास देखे होंगे कि एक राउंड तरह का ये इंस्ट्रूमेंट होता है जिसमें कि एक दो पाइप लगा रहता है जो आपके ईयर तक जाता है, और जब आप उसको हार्ट में डालोगे, हार्ट के पास, हार्ट में नहीं डालना है, हार्ट के पास ले जाना है फ्रॉम द आउटर साइड, तो आप देखोगे कि वो एक रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन साउंड दिखा रहा है, एंड दैट इज इन अ पर्टिकुलर बीट। पहले धक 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 करके आप देखोगे कि एक एक रिदम में हो रहा है, पहले वो कॉन्ट्रैक्ट करता है फिर रिलैक्स होता है, फिर कॉन्ट्रैक्ट होता है फिर रिलैक्स होता है, तो इसका वो एक पर्टिकुलर साउंड प्ले करता है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि दैट इज ऑल्सो गोइंग ऑन इन अ रिदमिक फैशन, वो एक रिदमिक फैशन में हो रहा है। और अगर आपको पल्स रेट काउंट करना है तो आप अपने राइट हैंड को अपने लेफ्ट रिस्ट के पास, जहां रिस्ट वॉच लगाते हो, तो वहां पर आपको एक स्ट्रॉ लगाने बोल रहा है, एक एक्टिविटी करके देखने बोल रहा है, स्ट्रॉ जिससे आप कोल्ड ड्रिंक्स पीते हो या कोकोनट वाटर पीते हो, वो स्ट्रॉ ले लो और उसको एक मोल्डिंग क्ले से अपने रिस्ट पर फिक्स कर, फिक्स करने के बाद आप उसके उसके मूवमेंट को वॉच कर, जिस तरह से उसमें पल्स रेट अप एंड डाउन होगा उसी तरह से आपका उस पाइप के थ्रू मूवमेंट शो करेगा, या आप उसका थोड़ा साउंड भी सुन सकते हो, लेकिन ये आपको एक्टिविटी में दिया हुआ है,
कि पोजीशन अप एंड डाउन होगा थ्रू द मूवमेंट ऑफ द पल्स, और उससे आपको पता चल सकता है कि आपका क्या है, दैट पल्स इज मूविंग इन अ रिदमिक फैशन एंड रेगुलर कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन इज गोइंग ऑन. नाउ वन ऑफ यू रीड दिस, डू यू नो, ये डू यू नो पढ़िए आप लोग. English physicist William Harvey discovery of what the heart does and how the blood circulates. It is widely regarded as single greatest medical discovery of all the times. It is established the importance and significance of doing experiments in medicine to learn how the organs of the body and their tissues function. Through a series of brilliant experiments on animals and humans, Harvey demonstrated how blood circulates in the body. He also showed that the valves in the vein allow blood to flow only in the direction that is towards the heart. All these discoveries taken together prove that blood moves in a circle in the body, that is, there is a circulation. So this was the discovery of English physician William Harvey, that how is the circulation of the blood takes place, or how does the organs in the body and the tissues function. And through the series of experiment, it is not anything which has to be, which is to be found out, is not you can say concluded in one day. एक दिन में ये conclusion नहीं होता है, उसके लिए बार बार आपको एक्सपेरिमेंट्स करके नए नए चीज को फाइंड आउट किया जाए. देन हार्वे डेमोंस्ट्रेटेड हाउ ब्लड सर्कुलेट्स इन द बॉडी एंड ही आल्सो शोड दैट वाल्व्स इन वेन्स अलाउ ब्लड टू फ्लो ओनली इन डायरेक्शन टुवर्ड दैट इज टुवर्ड्स द हार्ट. ऑल्दो दीज डिस्कवरीज टेकन टुगेदर प्रूव दैट ब्लड मूव्स इन अ सर्कल इन द बॉडी दैट इज देयर इज अ सर्कुलेशन. सर्कुलेशन का मतलब क्या होगा, एक तरफ से इम्प्योर ब्लड अंदर जाएगा हर्ट में और दूसरी तरफ से वो क्या होगा, प्यूरिफाई करके और दूसरे पाइप से बाहर निकलेगा. तो दिस इज व्हाट, इन अ साइक्लिक वे इट इज गोइंग ऑन इन अ साइक्लिक वे, दैट इज व्हाई इट इज नोन एज सर्कुलेशन. इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, सर्कुलेशन बोला जाता है. नाउ चिल्ड्रन लेट इट बी टिल हियर, कल हम लोग और ज्यादा आगे पढ़ेंगे. Almost we have completed this chapter. Next, कोई भी exam अगर इस Sunday होता है तो then जो भी होगा next class में अगर जो भी test होगा तो हम लोग यही chapter उठाएंगे, transportation in plants and animals. तो इसके लिए आप लोग prepared रहिए. And I want to say कि कुछ बच्चे सीरियसली क्वेश्चन आंसर्स नहीं करते हैं. जब भी मैं क्वेश्चंस देती हूँ तो वो कभी पीछे का मांगना शुरू करते हैं. जैसे फॉर एग्जांपल रोनित इज वेरी पुअर इन हिज स्टडीज एंड स्टिल ही इज नॉट पेइंग अटेंशन. टुडे रोनित आई विल हैव अ टॉक विथ योर पेरेंट्स. यस्टरडे आई सेंड यू क्वेश्चन आंसर, कुछ बच्चे ने रिक्वेस्ट किया था कि मोशन एंड टाइम का क्वेश्चन आंसर भेजने के लिए. हालांकि मैं प्रीवियस वीक में ही ये बता चुकी थी, लेकिन स्टिल ही हैज नॉट कम्प्लीटेड इवन द ऑब्जेक्टिव. ऑब्जेक्टिव भी नहीं किए हो तो कैसे तुम प्रीवियस वाला एग्जाम दे दिए. प्रीवियस एग्जाम में तो वही चैप्टर आया था. रोनित आई एम टॉकिंग टू यू, आर यू इन द क्लास? Ronit, are you there? No, he will not answer just now. तो जरूर होगा क्लास में, लेकिन अभी नहीं बोलेगा. So, whatever you are doing in this online class, please note it down. That will help you only. And Simran, I can see you. You are here, but you didn't give your re-exam. आप yearly का re-exam भी हुआ, वो आप नहीं दिए. Why? Is there any reason, Simran? मैंने आप yearly के exam दे दिए हैं. हम्म. Fail आई थी. Okay. So.
we have completed almost the topic. Anybody has to ask some questions, kuch questions aur puchna hai is chapter se related? मैम पल्स रेट हम लोग नेक के पास से मेजर कर सकते हैं ना? पल्स रेट का क्या कर सकते हैं? मैम नेक के पास मेजर कर सकते हैं ना? नेक के पास मेजर कर सकते हैं बट दैट इज नॉट अ मतलब एप्रोप्रिएट प्लेस, वो एप्रोप्रिएट प्लेस नहीं है काउंट करने का. आपको उसको मतलब होल्ड करना है ना वहां पर.